कहानी गधा और सियार। गधा और सियार में अच्छी मित्रता थी। वे दोनों एक साथ रहते, एक साथ भोजन की खोज में निकलते। चांदनी रात थी, दोनों भोजन की खोज में निकले। वे ककड़ी के खेत के पास पहुँचे। ककड़ी देखकर उनकी भूख और तेज हो गई। वे दोनों खेत के भीतर पहुँचे। पेट भर ककड़ी खाने के बाद दोनों खुश हुए। सियार साधारण खुशी को महत्व नहीं देता था, वह चुप रहा। लेकिन गधा चुप नहीं रह सका। मित्र, मज़ा आ गया, अब गाना गाने का मन हो रहा है। सियार ने गधे को समझाने की कोशिश की। मुंह न खोलना, किसान जग गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। किंतु मैं खुश हूँ, अब मैं खुशी में गाना गाए बिना नहीं रह सकता। गधे ने सियार की बात नहीं मानी, वह जोर से गाने लगा। किसान गधे की हेंचू हेंचू आवाज़ सुनकर जाग गया। लगता है खेत में गधे आ गए हैं। किसान लाठी लेकर दौड़ आया। सियार किसान को देखकर भाग खड़ा हुआ, लेकिन गधा पकड़ा गया। किसान ने गधे की खूब पिटाई की। बेचारा गधा मार खाता रहा। दूर खड़ा सियार दुखी मन से मित्र गधे की दुर्दशा देखता रहा। तुमने फिर खेत की ओर मुंह किया तो तेरी जान निकाल लूंगा। किसान ने गधे को मार मार कर खेत से बाहर भगा दिया। गधा नीचे पड़ा पड़ा कराह रहा था। सियार गधे के पास धीरे धीरे आया। हाय हाय, मैं मर गया। दोस्त, मेरी दवा कराओ, दर्द से मरा जा रहा हूँ। लगता है मेरी हड्डियाँ कई जगह से टूट गई हैं। आह आह। सियार ने गधे के आंसू पोंछे, ढांढस बंधाया। लेकिन गधा धैर्य छोड़कर चीख चिल्ला रहा था। मैंने तुम्हें सावधान किया था मित्र, पर तुमने मेरी बात नहीं मानी। सिर पर संकट बुला लिया। अब पीड़ा हो रही है तो तुम्हें ही सहनी पड़ेगी। मैंने क्या गलत किया है दोस्त? खुशी में गाना गाना मेरा स्वभाव है। यह मेरी गलती नहीं है। मैं मानता हूँ कि जो लोग खाने के बाद गाते नहीं, वे अच्छे नहीं होते। जब गधे ने तर्क दिया तो मित्र की मूर्खता पर सियार को हंसी आ गई। तेरा स्वभाव और तेरा तर्क दोनों भले हैं मित्र, पर गलती यह है कि धैर्य के साथ रहकर उचित समय को पहचानने की बुद्धि तुझमें नहीं है, इसलिए तुम संकट में पड़ गए। सियार की बातें गधे की समझ में आ गई। तुम ठीक कह रहे हो दोस्त। धैर्य नहीं रखने के कारण पेट भरते ही मैं गाने लगा। खुशी को भी भोजन की तरह पचाना आवश्यक है, और समय की पहचान भी धैर्य के बिना नहीं हो सकती। धैर्य से रहने और उचित समय को पहचान कर कार्य करने की बुद्धिमानी गधे ने कष्ट में पड़कर सीख ली।